लाउड नॉइज पर आंखों का ब्लिंक करना एक नेचुरल रिफ्लेक्स होता है जिसे ऑडिटरी स्टार्टल रिफ्लेक्स कहते हैं। जब हमारे दिमाग को कोई अचानक तेज आवाज सुनाई देती है तो वो अपने आप कुछ रिएक्शंस ट्रिगर करने लगता है, जैसे आंख का ब्लिंक होना। ये रिफ्लेक्स कुछ इस तरह काम करता है। सेंसरी इनपुट। लाउड साउंड हमारे कान तक पहुंचती है जो दिमाग के ब्रेन स्टेम तक जाती है, जहां से ये सिग्नल प्रोसेस होता है। मोटर रिस्पॉन्स। दिमाग फिर अपने आप एक रिफ्लेक्स एक्शन ट्रिगर करता है, जैसे आंख का ब्लिंक होना, ताकि हम अपने आप को किसी पोटेंशियल डेंजर से बचाएं। प्रोटेक्शन मैकेनिज्म। ब्लिंक करने से आंखों को किसी भी डस्ट या सडन मूवमेंट से प्रोटेक्शन मिलता है जो लाउड नॉइज के साथ हो सकता है। ये भी सेंसरी ओवरलोड को थोड़ा कंट्रोल करता है। तो बेसिकली लाउड नॉइज पर आंखों का ब्लिंक होना हमारे बॉडी का एक सर्वाइवल मैकेनिज्म है जो हमें किसी डेंजर के लिए रेडी करता है।